अस्सलाम वालेकुम सभी भाइयों को, मैं हूं शफी बेंगलोर से, जैसे हर बार बताता हूं। नमस्कार वणक्कम सत श्री अकाल। सो इवत्तु इवत्तु नम ताव ಏನು ಬಂದಿದೆ ಅಂದ್ರೆ ತುಂಬಾ ಜನ ನಮ್ಮ ಕರ್ನಾಟಕದವರು ಎಲ್ಲರೂ ಹಿಂದಿನಾಗ ಮೆಸೇಜ್ ಮಾಡೋಕೆ ಹೋಗ್ತಾರೆ ವಾಟ್ಸ್ಆಪ್ ಅಲ್ಲಿ। ಸೋ ವಾಟ್ಸ್ಆಪ್ ಅಲ್ಲಿ ನೀವು ಕನ್ನಡದಾಗ ಆರಾಮಾಗಿ ಮಾತಾಡಬಹುದು, ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಾವು ಕರ್ನಾಟಕದಾಗೆ ಹುಟ್ಟಿ ಬೆಳೆದಿರೋದು, ಸೋ ಕನ್ನಡ ಬರ್ತದೆ। ತುಂಬಾ ಜನ ವಾಯ್ಸ್ ಮೆಸೇಜ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಹಿಂದಿನಾಗ, ತುಂಬಾ ಕಷ್ಟಪಟ್ಟು ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಅದೇನು ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ, ನೀವು ಆರಾಮಾಗಿ ಕನ್ನಡದಾಗ ಮಾತಾಡಬಹುದು। ನನಗೆ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಕನ್ನಡ, ತೆಲುಗು, ತಮಿಳ್, ಹಿಂದಿ ಈ ಎಲ್ಲ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜಸ್ ಬರ್ತದೆ। ಸೊ ನೀವು ಯಾವ ನಿಮ್ಗೆ ಈಸಿ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಇದೆಯೋ ಅದರಲ್ಲಿ ನೀವು ವಾಯ್ಸ್ ಮೆಸೇಜ್ ಮಾಡ್ಬೋದು, ಮತ್ತು ಕಾಲು ಅಷ್ಟೇ, ಕಾಲಾಗೂ ಮಾತಾಡ್ತೀರಾ, ಫೋನ್ ಮಾಡಿ ಹಿಂದಿನಾಗ ಮಾತಾಡ್ತೀರಾ ನೀವು। ಸೊ ಹಿಂದಿನಾಗ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ, ನೀವು ಆರಾಮಾಗಿ ಕನ್ನಡದಾಗ ಮಾತಾಡ್ಬೋದು, ಯಾಕಂದರೆ ತುಂಬ ಜನ ಕನ್ಫ್ಯೂಸ್ ಇದ್ದಾರೆ। ಇವಾಗ ರೀಸೆಂಟ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಕರ್ನಾಟಕದಿಂದ ನಮ್ಗೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬರ್ಸ್ ತುಂಬ ಜನ ಜಾಯ್ನ್ ಆಗಿದ್ದಾರೆ, ಸೊ ನಿಮ್ಗೊಂದು ಮೆಸೇಜ್ ಇದು। ಮತ್ತು ನಿಮ್ಗೇನಾದರೂ ಡೌಟ್ಸ್ ಇದ್ದರೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಕಾಲ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ನಿಮ್ಮ ಡೌಟ್ ಕ್ಲಿಯರ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ। ಅಪ್ರೋ ನಮ್ಮ ತಮಿಳ್ ಬ್ರದರ್ಸ್ ಇವಳ ನೇರೋ ಎನ್ನ ಚೆನ್ನಾಗು ಇವರು ಅನ್ನಿಟ್ಟು ಉಂಗಳದ ವರ್ದು ಇದು। ಸೊ ಉಂಗಳಿಗೆ ಒಂದು ಮೆಸೇಜ್ ಇರ್ಕು, ತಮಿಳ್ನಾಟಿಂಚಿ ನರಿಯ ಪೇರ್ ನಮ್ಮ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬರ್ ಇರ್ಕ್ರಾರು। ಸೊ ಏನಕ್ಕೆ ತಮಿಳ್ ವರೋ, ನಿಮ್ಮ ವಾಯ್ಸ್ ಮೆಸೇಜ್ ಅದನ್ನು ಡೌಟಿಂದ ವಾಯ್ಸ್ ಮೆಸೇಜ್ ಪಣ್ಣಲಾ, ಇಲ್ಲೇನ ಕಾಲ್ ಪಣಿಕ್ಲಾ, ಕಾಲ್ ನರಿಯ ಪಣ್ಣಾದಿಂಗೋ ಕೊಂಚ ಅವಾಯ್ಡ್ ಪಣ್ಣುಂಗು, ಎದನ್ನ ಡೌಟಿಂದ ವಾಯ್ಸ್ ಮೆಸೇಜ್ ಪಣ್ಣುಂಗು, ಎದನ್ನ ಡೌಟಿಂದ ನಾ ಕ್ಲಿಯರ್ ಪಣ್ತಾರೆ। ಸೊ ಬುಕ್ಕಿಂಗ್ ಪಂಡತ್ಗೆ ಉಂಗಳ್ಕು ನರ ಇವ್ರಿಗೆ ತಮಿಳ್ ವರ ಅದು, ಸೊ ಅದೆಲ್ಲ ಕನ್ಫ್ಯೂಸನ್ ಇರ್ಕೋ, ಅದು ಒಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ಇಲ್ಲ, ತಮಿಳ್ ವರ ನಿಮ್ಮ ತಮಿಳ್ಲೇ ಪೇಸ್ಲಾ ಏನಕ್ಕೆ ವಾಟ್ಸಪ್ಲೆ। ಮಾ ತೆಲುಗು ಬ್ರದರ್ಸ್ ಮೀಕು ಹೋಗಿ ಮೆಸೇಜ್ ಉಂದಿ, ಎಲ್ಲಂಟೇ ಶಾನಾ ಜನರಲ್ಲಿ ವಾಯ್ಸ್ ಮೆಸೇಜ್ ಸೇಸ್ತಾರೋ, వీళ్ళకి తెలుగు వస్తుందో లేదో, వీళ్ళకు మాట్లాడక వస్తుందో, మేము ఎట్లా ఆర్డర్ చేసేది వీళ్ళ దగ్గర అనేసి కన్ఫ్యూజ్ ఉంటారు। సో మీకేం కన్ఫ్యూజ్ లేదు, మీరు ఈజీగా మీ లాంగ్వేజ్లో నా దగ్గర మాట్లాడవచ్చు, సో తెలుగు క్లియర్గా వచ్చు నాకు। సో మీకు ఏమైనా డౌట్స్ ఉంటే నేను క్లియర్ చేసిస్తాను। సో బుకింగ్ చేసేది ఆల్మోస్ట్ ప్రొసీజర్ చాలా జనాలకు తెలుసు, ఎలాంటే ఆల్మోస్ట్ చాలా జనాలు ఆంధ్ర నుంచి నా దగ్గర పర్చేస్ చేసుకొని ఉన్నారు, తెలంగాణ కానీ ఆంధ్ర కానీ ఎనీ స్టేట్ ఆల్ ఓవర్ ఇండియా ఎల్లారు పన్నెట్టు ఇరుకురాంగ. సో హిందీ మే తో చలియ ఫైనల్లీ హిందీ ఆగే, తో హిందీ మే బస్ హమారే బ్రదర్స్ కి లాంగ్వేజెస్ సమజా రా థా కి మై ఇత్నే లాంగ్వేజెస్ మే బాత్ కర్తా హూ, తో యే సబ్ లాంగ్వేజెస్ ముజే ఆతే హై క్లియర్లీ ఏ టు జెడ్, తో మై క్లియర్లీ ఆప్ లోగోం కా ఆర్డర్ లే సక్తా హూ, బస్ ఇన్ లోగోం కో సమజా రా థా। ఔర్ హమారే కర్ణాటక కే భాయాం కు సలాం అలైకుం, तो हमारे भाइयाँ बहुत कंफ्यूज हो जाती हैं, क्या कर तो तुम्हें भी हिंदी में स्टार्ट हो जाती है, तो तुम्हारी हिंदी प्लस मेरी हिंदी ये मैच नहीं होता, तो तुम्हें क्या करो बेफिक्र से जैसा हमें बात करती हैं कर्नाटक में जो हमारी बेंगलोर की लैंग्वेज है, तुम्हें ये लैंग्वेज बात कर सकती हूँ व्हाट्सअप में। कहीं कहो तुम ना हिंदी आता नहीं, खासकर बहुत जनेंग देखियो, बल्लाक जनेंग आता है बल्लाक जनेंग नहीं आता, तो तुम्हें ज़र्रा कन्फ्यूज हो जाती हैं कैसा बात करना हिंदी में बोल, ज़रूरत नहीं है, तुम्हें नॉर्मल हमारे कर्नाटक में हमें कैसा बात करती वैसा वॉइस मैसेज कर सकती है। और कॉल भी होता है, कॉल में भी तुम्हें हिंदी बात करने की कोशिश करती, ज़रूरत नहीं है, आराम से हमारा लैंग्वेज नॉर्मल लैंग्वेज बात करो, बात करेंगे। और बस इतना ही सबको समझाना था थोड़ा लैंग्वेज के बारे में। तो चलिए शायद ये लैंग्वेजेस इतने आते हैं बोल के मेरा ऑल ओवर इंडिया से थोड़ा ज़्यादा ये है, मतलब कस्टमर भी है, तो ऑलराउंडेड जैसे बात कर लेता हूँ। अभी ये मत बोलिए बंगाली कलकत्ता ये सब समझता हूँ थोड़ा हल्के से, ज़्यादा नहीं, और बाकी हिंदी तो चल जाता है। ये मेन तीन लैंग्वेज है जो हमारे स्टेट के बगल में, ये तीन मेन लैंग्वेजेस है हमारे, क्योंकि यहाँ पे सब लोग हैं, बेंगलोर में सब लोग हैं, ऑलमोस्ट तो पूरे इंडिया का लैंग्वेज बेंगलोर में है, तो इतने सारे तो सीखा नहीं, बस एक चार सीखा हूँ बेहतरीन। और मलयाली, मलयाली केरला से, हमारे केरला से भी बहुत कस्टमर है, लेकिन चलो अच्छा है उनको ट्रांसलेशन तमिल समझते हैं और वो मलयाली में मुझे बात करते हैं, थोड़ा मैं तमिल में ट्रांसलेट करके समझ जाता हूँ, तो उनका ट्रांसलेट समझ के उनको रिप्लाई दे देता हूँ, क्योंकि तमिल और मलयाली ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, लिटिल बिट डिफरेंट है, तो उसमें मैं ही मलयाली थोड़ा समझ लेता हूँ, तो इसमें से मेरा काम पूरा हो जाता है। तो चलिए स्टॉक देखते हैं, स्टॉक लुकाना, लुकाना का रील्स जैसे मैं बताया था बहुत सारा स्टॉक आ चुका है बैक टू बैक,
तो बैक टू बैक मुझे अपलोड करने में और कस्टमर वेटिंग नहीं कराना चाहता हूँ ज़्यादातर में, तो उसीलिए रील्स सब बाहर निकाल चुका हूँ, पूरे बॉक्सेस निकल चुके हैं, खासकर लुकाना के रील्स, तो ये ऑलरेडी कैटलॉग में अपलोड है तो उसीलिए इसको निकाल दिया। तो इसमें से वीडियो होने तक जो जो ज़रूरत है आप लोग इसमें से ले सकते हैं, बाकी देखते हैं नेक्स्ट रॉड का वीडियो हो जाएगा लुकाना का। फिलहाल रील निकल गया, प्रोडक्ट एसेसरीज निकल गया, अभी रॉड निकल जाएगा, तब तक ये वीडियो उसके बाद रॉड्स के बाद हो जाएगा, क्योंकि मुझे एक्सप्लेन भी करना है। थोड़े लोगों कंटिन्यूस देख रहे हैं उनको तो पता है, लेकिन न्यू सब्सक्राइबर्स को मुझे बताना रहता है ज़रूरी कि ये मॉडल इस तरह होता है, तो उसी लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रोडक्ट एसेसरीज में हमारे पास क्या क्या आया है। तो लुकाना निंजा जो कार्बन रॉड्स मांग रहे थे, आप लोगों के लिए कार्बन रॉड्स आ चुका है। चलिए थोड़ा क्या बोलते हैं अट्ठा खट्टा उठा के दिखाऊंगा, थोड़ा समझ में आएगा। तो लुकाना निंजा फिर से रिस्टॉक हो चुका है, कल से आप बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं फुल्ली क्राफ्टेड, जो फुल्ली ग्रिपिंग के लिए यहाँ पे दिया है। तो ये ओपन सिस्टम, तो यहाँ पे आ गया अपना पोल रॉड। तो लुकाना निंजा फिर से रिस्टॉक हो चुका है और कार्बन का रॉड है, लुकाना निंजा कार्बन का है, जो बहुत लोग कार्बन में पोल रॉड मांग रहे थे, तो आप लोगों के लिए कार्बन में पोल रॉड आ चुका है, कल से आप बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और इसका डिज़ाइन पिछली बार भी मैं बताया था, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला डिज़ाइन, और यहाँ पे पूरा डिटेल, और ये बहुत ग्रिपिंग है, स्लिप नहीं होगा अपने हाथ से। और यहाँ पे एक ये दिया है स्प्लिट रिंग, जो कुछ बांध के भी रख सकते हैं या तो अपने हिसाब से ट्रैवल करने के लिए जो भी है देख के कर सकते हैं। तो लुकाना निंजा पोल रॉड, और इसमें और एक मॉडल लॉन्च हुआ था, नया वाला लॉन्च हुआ था, शायद इसमें नहीं होगा, शायद दूसरे बॉक्स में होगा, देख लेते हैं, अगर किसी में निकल गया तो अपलोड हो जाएगा नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए ये ऑलमोस्ट 270 मीन्स 7 फीट से लेकर 540 एंडिंग मुझे हाथ लगा था, 15 फीट, तो 15 फीट तक हाथ मुझे लगा है, यहाँ पे जो देखा हूँ वो बता रहा हूँ, शायद इसमें और भी ज़्यादा हो सकता है, जो भी है स्क्रीन पे साइज के साथ प्राइस क्लियरली आ जाएगा, चेक कर सकते हैं। तो सब पोल रॉड्स ही हैं। तो और एक प्रोडक्ट आया है जो ओके, हाँ पिछली बार ऐसा गलती से एक टेंट गया था मेरे हाथ से, तो वो गलती नहीं करूँगा। ओके तो ये आ चुका है लुकाना का टेंट। तो लुकाना का टेंट फिर से रिस्टॉक हो चुका है, कल से आप बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो लुकाना का टेंट मीन्स ऑलमोस्ट बहुत लोग को पता है, जो नाइट फिशिंग करते हैं, कैंपिंग करते हैं, तो उन लोगों के लिए बेहतरीन है। 3+1 4 मेंबर्स आराम से इसमें सो सकते हैं, दिया गया है, लेकिन जितना मैं देखा हूँ 2 या 3 ज़्यादा है इसमें फिट होना, आराम से सोना है तो 2 मेंबर्स या तो 3 मेंबर्स। और इसका फोल्डिंग सिस्टम खोल के बताइए, पिछली बार कमेंट्स आया था, तो पिछली बार कमेंट्स आया, देखिए एक्चुअली ये बड़ा है, मीन्स अभी मैं यहाँ पे खोलूँगा तो पूरा स्पेस भी बस नहीं आएगा, तो ये खोल के बताना मुश्किल है, थोड़ा आप ही को देख के लेना है। फोटोज़ क्लियर फोटोज़ कैटलॉग में अपलोड है, चेक कर सकते हैं। और इसका वायरिंग कैसे है, टेलीस्कोप है या उसी में फाइबर वाला है, ये बहुत लोग पूछे थे, तो ये भी बताता हूँ, टेलीस्कोप नहीं है, जो बहुत सारे टेंट्स में टेलीस्कोप स्टिक दिया जाता है जो फोल्डिंग करके रख सकते हैं, वो अलग करते हैं, टेंट को फोल्डिंग करते हैं, तो ये सिस्टम इसमें नहीं है, ये पूरा फाइबर में फिक्सेड आता है, फाइबर में फोर साइड फिक्सेड आता है, तो बस इसको लेना है आपको, टर्नअप करना है, टर्नअप करके एक फोल्ड, उसके बाद फिर एक टर्नअप पे दो फोल्ड करके इसको इस तरह फोल्ड करना रहता है, तो बस ये मुश्किल है खोल के बताना, उसीलिए मैं क्लियरली समझा रहा हूँ, थोड़ा देख लीजिए। और इसमें एंकर्स भी आते हैं जो आप होल्ड कर सकते हैं,
अपने टेंट को कहीं भी होल्ड करने के लिए। एंकर्स मीन्स फाइबर के हैं, ऐसा नहीं कि स्टील के हैं, फाइबर के आते हैं। तो उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या आने वाला है। तो नेक्स्ट निकला है लुकाना का स्विम मार्क्स। स्विम मार्क्स फिर से रीस्टॉक हो चुका है, तो यहाँ पे देख सकते हैं स्विम मार्क्स। ये खासकर स्विमिंग वालों के लिए बेहतरीन है, प्लस स्कूबा डाइव जो करते हैं उनके लिए बेहतरीन है स्विम मास्क। और इसमें कलर्स रेड ये वाला, और नेक्स्ट आता है ब्लू वाला, और उसके बाद ब्लैक कलर। तो ऑलमोस्ट चार कलर आते हैं इसमें, चार कलर। शायद इसमें और भी ज़्यादा भी हो सकते हैं, बोल नहीं सकता, जो भी है कैटलॉग में आप चेक कर सकते हैं। तो बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है कम बजट में। अगर यही ही आप दूसरे ब्रांड्स में कहीं स्पोर्ट्स में लेने जाएंगे, इसका तीन गुना प्राइस मिलेगा, तीन गुना। आप चेक कर सकते हैं, सर्च भी कर सकते हैं, इसका प्राइस तीन गुना ज़्यादा है, ऑलरेडी मैं चेक कर लिया। और इतना अच्छा प्रोडक्ट, जो कम बजट में एक अच्छा प्रोडक्ट बोल सकता हूँ ये वाला। तो देख लीजिए, जैसे मैं हर बार बताते रहता हूँ, लुकाना बहुत कुछ कम प्राइस में ला के देने की हर बार कोशिश करते रहते हैं। तो चलिए बढ़िया है। और फाइनली फिर से गूगल, क्या बोलते हैं, गॉगल रीस्टॉक हो चुका है। जो पिछला वीडियो मेरा शायद देखे, मैं यूज़ किया था, बहुत बेहतरीन है। जैसे वो क्लोरोजाइड जो बोलते हैं, क्लोरोजाइड कुछ पढ़ना नहीं आ रहा है, तो सेम वही जो कंपनी दिया है वही है, क्योंकि ये पानी में मैं पूरा चेकिंग करके देख लिया, बहुत क्लैरिटी है इसमें। लेकिन पिछली बार उतना मुझे एक्सप्लेन करना आया नहीं, क्योंकि फर्स्ट टाइम प्रोडक्ट में थोड़ा कंफ्यूज हो जाता हूँ, यूजिंग के बाद और उसके बारे में जानने के बाद थोड़ा एक्सप्लेन करने में मुझे आसान होता है। तो हमारे लुकाना लोगो के साथ देख सकते हैं, शायद दिख रहा होगा, और यहाँ पे ये नाम दिया है क्लोरोजाइड, क्या है पता नहीं, मुझे पढ़ना नहीं आता है, थोड़ा देख लीजिए। तो यहाँ पे दिया है, दिखानी है, ओके शायद ओके। तो ये ओरिजिनल है, बेफिक्र ले सकते हैं। और ये भी आप चेक कर सकते हैं, अगर ये मॉडल का ग्लास गॉगल क्या बोलते हैं मालूम नहीं, जो भी है ये आप चेक कर सकते हैं, ये मॉडल के ग्लासेस क्या प्राइजेस हैं और लुकाना में क्या प्राइस है। तो चेक करके लीजिए, बहुत बेहतरीन है, मैं ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ। और इसमें भी कलर शायद चार कलर होंगे, जो भी कलर है, जो तुरंत बुकिंग कर रहे हैं तो उन लोगों के लिए जो कलेक्शन कलर्स है मिल जाएगा, बाकी थोड़ा देर हो सकता है। तो ये हो गया। और इसमें क्या होता है, देखिए रेगुलर प्रोडक्ट आता है, मुझे बताने में भी आसान होता है और क्या बोलते हैं एक्सप्लेन करने में भी आसान होता है, लेकिन कभी कभार मैं खुद कंफ्यूज हो जाता हूँ, कौन सा प्रोडक्ट कब आया, कहाँ से क्या बुकिंग किया, कहाँ से क्या मंगवाया, ये खुद मुझे याद नहीं रहता है। हर बार मैं यही बोलते रहता हूँ, मुझे याद नहीं रहता है। तो शायद पिछली बार एक वीडियो में मैं थोड़ा गलती किया, जो सीसेर के रील्स वो सीसेर मैं बुक किया था, सीसेर दूसरा मॉडल समझकर, लेकिन सीसेर वो मॉडल आ गया, कोई बात नहीं, उनसे डिस्कस कर लिया, तो वो गलती से मैंने बुक वो कर दिया। तो उसके बाद में बातचीत करके क्लियर हुआ वो, तो हो जाता है कभी कभार, क्या इतना टेंशन रहता है काम में, तो काम का टेंशन प्लस यहाँ पे कहाँ से क्या क्या बुकिंग किया रहता हूँ, ये खुद मुझे पता नहीं रहता है। और अनबॉक्सिंग वीडियो प्लस मेरा वीडियो आप थोड़ा भी कट कहीं भी नहीं दिखेगा, कट वीडियो मेरा नहीं रहता है, पूरा ए टू जेड। अगर मैं ये कवर का भी वीडियो बनाऊं तो ये कवर पूरा वीडियो आपको वन पीस में मिलेगा, कट में नहीं मिलेगा। कट में कब मिलता है, जब मैं कुछ चौक अलग करना है, या तो बाई मिस्टेक से नीचे गिर जाता है तो उसे निकालना है, तब कट होता है, या तो कोई यहाँ पर आके डिस्टर्ब कर दिया तब कट होता है। लेकिन मेरा वीडियो वन पॉइंट भी कट नहीं होगा, कौन से भी वीडियोस में चेक कर सकते हैं आप, बैक वीडियोस मुझे वो कट करके डालना, ये क्या बोलते हैं, ये भला भला बोलना, ये सब मुझे नहीं आता है। मैं काम में वो बोलते हैं ना, बात करते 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 चला जाता हूँ, बस इतना ही। अगर किसी को मेरे से तकलीफ हुई, माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस मेरे ऐसे हैं
जो मैं कुछ भी बोलते जाता हूँ, बहुत सारा स्पीच में जब जल जाता हूँ रॉट रील्स के बारे में उसमें घुस जाता हूँ, तो इसमें जाता हूँ इसमें घुस जाता हूँ, तो मेरा माइंड सेटअप बहुत अलग है, क्योंकि मैं जो देखता हूँ वही बोलता हूँ, बाकी कुछ नहीं बोल सकता, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस में मैं बोल रहा हूँ, हर प्रोडक्ट मीन्स जैसे कुछ भी फॉल्ट आ जाता है मैं तो सीधे बोल देता हूँ, शायद वो मेरी गलती है जो मिस बाई मिस्टेक से वो अपलोड हुआ था, कोई बात नहीं होता है, काम मीन्स काम में होता है, वो कॉमन नॉर्मल है वो। तो उसके बाद फाइनली एक बॉक्स है, देख लेते हैं। तो फाइनली जो जो प्रोडक्ट ख़त्म हुआ था पूरा रेस्टॉक हो चुका है, जैसे लुकाना का लिप ग्रिपर, तो लुकाना का लिप ग्रिपर रिस्टॉक हो चुका है, कल से आप बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो लुकाना का लिप ग्रिपर जैसे हर बार बताते ही रहता हूँ मैं, क्योंकि स्टीलनेस स्टील का आता है, स्टीलनेस स्टील, और बहुत जल्द ये रस्ट नहीं पकड़ता है, बहुत जल्द नहीं पकड़ता है, क्योंकि ये हम लोग ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं, तो ये देख सकते हैं। बाकी 150 200 250 में लिप ग्रिपर आता है, तो उस तरह का क्वालिटी नहीं है, हाई ग्रेड क्वालिटी बोल सकता हूँ, क्योंकि ये रेस्ट नहीं पकड़ता है, प्लस हमारे लुकाना लोगो के साथ आता है, लुकाना लोगो के साथ। और कभी कभार बहुत लोग ऑब्जर्व किए होंगे जो ऐसे खींचते हैं, खींचते समय वो निकल के आ जाता है, ये भी निकल के आ जाता है, जब मच्छी हम पकड़ते हैं होल्ड करते हैं तब ये हाथ में रह जाता है, ये चल जाता है, ये भी बहुत लोग ऑब्जर्व किए होंगे। तो ये क्वालिटी वो अपग्रेड वर्शन है, तो ये क्वालिटी वो प्राइस में बेहतरीन है, क्योंकि बहुत लोग 150 में भी मैं ला के देता हूँ, मैं हर बार बताते रहता हूँ, मुझे जो मिलता है वो लाता हूँ, हर किसी की ज़रूरत पूरी करता हूँ, जो कम बजट में लेते हैं उनके लिए वो मीडियम रेंज में, हाई रेंज में, इससे भी हाई रेंज के आते हैं तो वो भी लाता हूँ, तो यही से, तो क्वालिटी बहुत बेहतरीन है ये वाला लुकाना का, क्योंकि ये बैक टू बैक नॉन स्टॉप आता है, समझ ले इधर ख़त्म हो गया तो तुरंत खींचे ही आ जाता है, क्योंकि स्टॉक बैक टू बैक लाते ही रहता हूँ। तो लुकाना लिप ग्रिपर ओके, और उसके बाद प्लेयर सॉरी लिप ग्रिपर फिर से रिस्टॉक हो चुका है, जैसे मैं पिछली बार भी बताया था, ये मेरा फेवरेट लिप ग्रिपर है, जो बहुत पसंद करता हूँ मैं, क्योंकि एक बहुत बहुत बेहतरीन क्वालिटी के साथ आता है, और पिछली बार मैं यूज़ कर रहा हूँ ब्लू, तो मेरे पूरे भाई पूरे ब्लू के फीचे पड़े थे, तो ब्लू दूसरे दिन अपलोड जैसे ही हुआ, समझ लो दो दिन में पूरे ख़त्म ब्लू कलर, उसके बाद रेड कलर जिस जिस को मिला सो मिला, लेकिन इस बार मैं वो सोच के ब्लू ही लेके आया हूँ, ताकि ब्लू जो पसंद है आप लोग ब्लू ले सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे हर फिशिंग वीडियोस में आपको ये लिप ग्रिपर मिल जाएगा, क्योंकि उतना बेहतरीन क्वालिटी है। तो ये स्टार्टिंग में जब लुकाना ने लॉन्च किया था तो वो प्राइस प्लस पहले जो आता था दूसरे ब्रांड्स में वो प्राइस कंपेयर करेंगे, हाफ प्राइस, हाफ टू हाफ क्वालिटी सेम है, बस ब्रांडिंग में आधे से आधा प्राइस कट होके ये आया था। तो ये मैं उसी लिए बहुत लाइक करता हूँ ये वाला लिप ग्रिपर, और बहुत बेहतरीन है, इतना स्मूथ है आपको पता ही नहीं चलता है कि आप होल्ड करना या तो ज़्यादा प्रेसिंग करना, इसमें कुछ पता नहीं चलता है। और इसकी खास बात वेटिंग स्केल है, तो ये देख सकते हैं अप टू 15 किलो इसका कैपेसिटी है, अप टू 15 किलो आप फिश वेट कर सकते हैं अपने कैच के साथ में, अपने फोटो के साथ में यहाँ पे आपको वेट भी आ जाता है। और नेक्स्ट ये जो स्ट्रिप दिया है सेफ्टी के लिए, आप कहीं भी अपने बकल्स में लगा के इसको सेफ्टी लिए रखते हैं, अगर कहीं चूक भी जाता है तो पानी में नहीं जाएगा, सेफ्टी लिए यहाँ पे रहेगा। और थर्ड पॉइंट है इसका सबसे बेहतरीन चीज़ ये वाला जो हर बार बताते रहता हूँ, ये वाला टर्नआउट, ये जो टर्नआउट है, तो पिछली बार भी बताया था लेकिन जैसे मैं बताता हूँ हर बार हर वीडियो में, जो नया स्टॉक आता है फिर से रीस्टॉक होता है, तकरीबन 500 मेंबर्स मेरे चैनल पे बढ़ जाते हैं, तो 500 मेंबर्स शायद बैक वीडियोस नहीं देखे, समझे नहीं होंगे, तो मुझे उनसे फिर से समझाना रहता है। तो ये खासकर ये टर्नआउट सबसे मदद करता है, अभी वो नॉर्मल लिप ग्रिपल है वो टर्न नहीं होगा,
वो वन साइड वो एक ही में रहता है। तो प्रेडिटर फिशेस क्या है, कभी भी जब हुकअप होती है पानी में हो घूमती है, वो घूमती है पानी में भी वो टर्नआउट लेता है। उसीलिए हम बताते हैं रोलिंग सीरीवल, स्नैप सीरीवल, कौन से भी सीरीवल्स यूज़ कीजिए, अपना ब्राइडेड लाइन डैमेज नहीं होगा। क्योंकि ये सीरीवल के वजह से, क्योंकि यहाँ पे बॉल बेरिंग सीरीवल है, ये टू साइड टर्नआउट होता है। अगर फिश घूम रही है तो वहाँ पे सिर्फ वो स्नैप घूमेगा, लाइन घुमाएगा नहीं। तो इसीलिए ये टर्नआउट कभी भी हम बोलते हैं आप लोग आगे में स्नैप सीरीवल, रोलिंग सीरीवल, जो भी आपका चॉइस है वो यूज़ करना है, वे बहुत सेफ्टी करता है। लाइंस, लाइंस भी मैं बताता हूँ, बहुत लोग देखे होंगे लाइन, बहुत लोग कंप्लेंट करते हैं कि लाइन पूरा टुष्ट हो जा रहा है, मीन्स घूम जा रहा है। तो वो स्नैप सीरीवल अगर आप यूज़ करते हैं वो प्रॉब्लम्स आना कम हो जाएंगे, बिल्कुल नहीं आएंगे, तो वो यूज़ करिए तो ये बेहतरीन है। मैं पानी के अंदर का बताया, अभी चलिए ऊपर बताता हूँ। जब हम फिश लैंड कर लिए, लिप ग्रिपर लगा के मच्छी निकाल लिए, तो उस समय भी ये घूमती है, घूमती है मच्छी, घूमती है मीन्स टर्नआउट लेती है। तो हाथ ऐसे घूमना, ये कभी कभार ज़्यादा बड़ी मच्छी है ये नेक पकड़ लेता है, ये नी पकड़ लेता है, तो ये बहुत सेफ्टी करता है ये वाला टर्नआउट के वजह से। तो बहुत बेहतरीन है, प्राइस रेंज के हिसाब से बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट भी बोल सकते हैं। तो चलिए लिप ग्रिपर आज ही लास्ट पीस था, ख़त्म हुआ था, तो फिर रिस्टॉक हो चुका है, कल से आप बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो लिप ग्रिपर और उसके बाद आ चुका है फाइटिंग बेल्ट। तो फाइटिंग बेल्ट ये भी आप ऑलरेडी बहुत लोग देखे हैं, बहुत लोग नहीं देखे हैं, तो क्लियरली मैं समझा देता हूँ। तो ये फाइटिंग बेल्ट है जो लुकाना का ब्रांडिंग है, और इसका प्राइस इतना कम प्राइस है, ये प्राइस में तो कुछ आएगा भी नहीं। सॉरी मेरा भाई कुछ वहाँ पे दिखा रहा है, ओकोमा, ओकोमा का फाइटिंग बेल्ट है, 4200 रुपीज़ है। वो अपग्रेड वर्जन है, जो हाईर क्वालिटी देखते हैं उनके लिए है 4200, वो भी है मेरे पास स्टॉक में, लेकिन बहुत समय से पड़ा हुआ है। तो चलिए मैं जैसे बताता हूँ, मेरे खासकर मेरे कस्टमर्स और मेरे दोस्त जो है कम बजट में एक अच्छे चीज़ के पूरे जुड़े हुए हैं, एक फैमिली है हमारी। हाई रेंज के मेरे पास ज़्यादातर नहीं है, है सॉल्ट ऑर्डर एंग्लर्स भी, लेकिन उतने सारे नहीं है जो उतने हाई रेंज में कोई खरीद सकता है। है थोड़े लोग खरीदे हैं, ऐसा नहीं कि नहीं है, 10 पीस में 7 पीस खरीदे हैं, तो 3 पीस अभी भी अटका हुआ है। तो बोलते हैं ना एंटिक पीस आज नहीं तो कल किसी को मिलेगा। तो फाइटिंग बेल्ट कम बजट में बेहतरीन, प्लस पीछे इस पंच के साथ आता है जो आपके स्टमक को कुछ फीलिंग नहीं देगा। स्टमक को यहाँ पे जब आप ये डालते हैं तो ज़्यादा फील नहीं देता है, क्योंकि रॉड यहाँ पे रहता है, तो पूरा पुशअप प्लस टर्नआउट, टर्नआउट के लिए ये तो इजी ग्रिपिंग कर दिया है, ये बहुत बेहतरीन है। जब आप लिफ्ट करते हैं उस समय ये उठेगा, फिर डाउन करेंगे तो डाउन हो जाएगा, ये बहुत काम की चीज़ है। मेरे वीडियो में भी बताया हूँ और देखे होंगे मेरे वीडियोस में, ग्रुपर के जो कैचेस किया हूँ उसमें यूज़ किया हूँ। तो इसमें कलर्स, कलर्स 3 कलर मिल जाएंगे आपको, तो ये 3 कलर आते हैं, 3 या 4 शायद कुछ भी, तो ये कलर्स आते हैं। और नेक्स्ट, अच्छा स्प्लिट रिंग्स, ओके स्प्लिट रिंग्स फिर से रीस्टॉक हो चुका है, कल से आप स्प्लिट रिंग बुक कर सकते हैं, क्योंकि स्प्लिट रिंग्स बहुत जल्द ख़त्म हुआ था उसी लिए। तो साइज़ ऑलमोस्ट 4 साइज से, जो छोटे लीवर जैसे समझ लीजिए ऑलमोस्ट ये 4 साइज आता है, तो ये साइज़ के लीवर से लेकर आप बड़े लीवर्स तक भी इसको यूज़ कर सकते हैं स्प्लिट रिंग्स। तो साइज़ स्प्लिट रिंग्स आ चुका है, कल से आप बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये मेरे पास ख़त्म हुआ था। तो उसके बाद इसमें ओके, अच्छा हाँ, थ्री वेव सीरीवल भी आ चुका है। तो चलिए ये मैं थोड़ा बताता हूँ, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम मेरे पास आया है, तो फर्स्ट टाइम जो भी प्रोडक्ट रहता है मैं क्लियरली बताना है। तो ये देख सकते हैं, ये है 3 वेव सीरीवल,
थ्री साइड में आता है, ये वाले जो श्रीवल आते हैं नॉर्मली जो है ये टू वेव है, दो साइड में आता है और ये थ्री साइड में आता है। तो ये थ्री साइड का खासकर फायदा मैं बताता हूँ, थ्री वेव श्रीवल का फायदा, ये खासकर जो लाइव बेट इस्तेमाल करते हैं उनके लिए सबसे बेहतरीन होता है। एक सेकेंड, जो सर्फ फिशिंग करते हैं, जो बड़े सिंकर्स लगा के सर्फ फिशिंग जो करते हैं उनके लिए बेहतरीन प्रोडक्ट है ये वाला। और हमारे फीडर एंग्लर्स जो फीडर यूज़ करते हैं, जो आप हैंडमेड बनाते हैं, आपके लिए भी बहुत बेहतरीन है, क्योंकि एक बार में चार चार रिग, तीन तीन रिग डालते हैं आप लोग, तो उसके लिए ये काम आ जाएगा। और बाकी माशिर का एक सिस्टम है जो थ्री वेव श्रीवल यूज़ करते हैं, शायद अगली बार मैं वो एक्सप्लेन करूँगा क्लियरली, जब मैं उसका प्रोडक्ट लाऊंगा या तो उसके बारे में बताऊंगा, तब उसके बारे में मैं क्लियरली समझाऊंगा, क्योंकि हर एक चीज़ का अलग अलग ये होते हैं तरीके होते हैं उसको इस्तेमाल करना। तो हर कुछ भी मैं हर बार समझा मीन्स इसी में पूरा बताऊंगा तो पूरा कंफ्यूज हो जाएगा। अगर वो चीज़ का प्रोडक्ट वो आ जाता है उस समय मैं क्लियरली बताऊंगा, तो देखते हैं। और शायद इसमें अच्छा इसमें और भी बहुत कुछ है, देख लेता हूँ जो भी है। स्टॉपर्स आ चुके हैं, छोटे बॉबर्स, छोटे स्टॉपर भी बोल सकते हैं, बॉबर भी बोल सकते हैं, क्योंकि बॉबर के तरीके से भी इसको यूज़ करते हैं छोटे मछलियों के लिए, और स्टॉपर के जैसा भी यूज़ करते हैं बिग फ्लोटर्स के लिए, बिग बॉबर्स के लिए। तो ये भी आ चुका है, कि जो भी प्राइस है वो कैटलॉग में दे दूंगा। और पैकेट में सिक्स पीस आते हैं, पैकेट में सिक्स पीस, तो ये हो गया। और ऑलमोस्ट चलिए, अगर वो छोटे मोटे पैकेट्स हैं कुछ मिस भी हो जाता है वो कैटलॉग में अपलोड हो जाएगा, वहाँ पे देख सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, बस ये मुझे रील्स के बारे में बताना था और एक थोड़ा प्रोडक्ट था ये मुझे क्लियर करना था। तो देखते हैं नेक्स्ट कौन सा वीडियो आने वाला है। जो कॉम्बो मांग रहे थे, चलिए आपके लिए कॉम्बो आ चुका है। और कुछ आप लोगों के लिए अर्जेंट ज़रूरत है, कुछ भी ज़रूरत है आप लोग कमेंट कर दीजिए, देखता हूँ जितने कमेंट्स कौन से प्रोडक्ट के ऊपर ज़्यादा रहेंगे वो प्रोडक्ट मैं निकाल के अगला वीडियो कर दूंगा, क्योंकि बहुत लोग बहुत सारे के लिए वेटिंग कर रहे हैं। तो उसी लिए तब तक इसमें से जो भी आपको पसंद आ रहा है आप लोग कल से बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया सभी भाइयों का जो इतना लाइक और सपोर्ट करते हैं, हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, इंशाल्लाह अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट विथ बेस्ट प्राइस विथ बेस्ट रिव्यूज़ के साथ ला के देने की मेरी हर बार कोशिश रहेगी। शुक्रिया।